शहर की सड़कों पर एक बूढ़ा सफेद बैल रोज लकड़ियों का भारी बोझ लेकर चलता है। लोग उसे देखते हैं पर कोई कुछ नहीं कहता। उसकी पीठ झुकी है लेकिन उसका हौसला नहीं। हर सुबह वो एक छोटे बंदर को रास्ते में केले दे देता है, जो पेड़ से उतरकर उसे नमस्ते करता है। एक दिन रास्ते में ठंड बहुत तेज थी। बैल की टांग कांपने लगी, लेकिन रात को वो चुपचाप उसी लकड़ी से एक गरीब बच्चे के लिए झोपड़ी बना देता है। सुबह बच्चे की माँ रोते हुए कहती है, तू भगवान है। लेकिन बैल कुछ नहीं कहता, बस धीरे धीरे आगे बढ़ जाता है, क्योंकि किसी ने लाइक और सब्सक्राइब अभी तक नहीं किया था।